बार्ड फीडिंग सबसे इजीएस्ट एंड सिंपलीएस्ट रेमेडी जो घर में इजीली फॉलो करके प्लैनेटरी डिस्टरबेंस को रिड्यूस किया जा सकता है। अगर एडुकेशन में प्रॉब्लम है, अगर फाइनेंशियल ब्लॉकेज है, अगर आप कर्जे में डूबा हुआ हो, तो बार्ड फीडिंग आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। संडे के दिन सूर्य अगर नीच का है तो गेहूं का दाना बर्ड्स को खिलाना अच्छा होगा। चंद्रमा के लिए ड्रिंकिंग वाटर, मंगल के लिए स्वीट चपाती या स्वीट ब्रेड, बुध के लिए हरा मूंग का दाल, बृहस्पति के लिए योलो चने का दाल, शुक्र के लिए व्हाइट कलर का कोई भी स्वीट या चावल, शनिदेव के लिए काला दाल। इसका फीडिंग करना बहुत अच्छा होगा एंड जो प्रॉब्लम मैंने बताया वो चुटकी में सॉल्व होगा। ऐसी ही टिप्स के लिए मुझे फॉलो कीजिए गुरुजी पर। थैंक यू।